₹1000 के पाउंड देना। कितने पाउंड मिलेंगे? इसके 70,000 पाउंड मिलेंगे आपको। 1 2 3 4 5 6 7 बंडल। धन्यवाद। वेलकम सर। ये इंडियंस कितना अमीर हो गया। इस जगह को तो देखो, चारों तरफ अमीरी है। यहाँ गोरे नौकरी कर रहे हैं। ये दुनिया का सबसे कल्चर्ड प्लेस है। क्यों भाई, अगर अमेरिकन डॉलर टिप में दूंगा तो लोगे क्या? नहीं सर, ओनली इंडियन रुपीस। देख रहे हो, डॉलर की कोई कीमत ही नहीं रही। ₹1 लेके जाओ तो $100 मिल जाते हैं। अब तो फॉरेन करेंसी रखना ही बेकार है। मैं 10 लाख डॉलर लेके आया था, उसकी कीमत सिर्फ 10,000 रुपए हो गई है। मैं ग्रेचन लड़की को फंसाएगा। और फिर क्या शादी करके इधर सेटल होगा? मुझे 200 रुपया महीना मिलता है। वाओ, क्या सैलरी है।